बहुत ही मज़े का तवा चिकन। आप इस रेसिपी को ट्राई करेंगे तो आप बाजार का तवा चिकन भूल जाएंगे। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू kitchenwithamna.com। मैं हूं आमना और आप देख रहे हैं किचन विद आमना यूट्यूब चैनल। तो आज हमारे किचन में बन रहा है तवा चिकन, जिसे हम तवानुमा कढ़ाई में बनाएंगे। तो सबसे पहले हम चिकन के तिक्कों को मैरिनेट कर लेंगे। चिकन के तिक्कों को मैरिनेट करके इसे हम स्टीम करेंगे इस पतीले में और उसके बाद से कोयले का धुआं दे देंगे। तो चिकन को मैरिनेट करने के लिए हमें जो चीज़ें चाहिए, चिकन के 4 पीसेस चाहिए हमें बड़े साइज़ के। तो बड़े साइज़ के मैंने 4 पीसेस ले लिए हैं। दही ली है मैंने 4 टेबलस्पून। अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है 1 टेबलस्पून। 1 अदद कोयला लिया है धुआं देने के लिए। पेपरिका पाउडर लिया है 1 टीस्पून। अगर पेपरिका पाउडर नहीं है तो आप मत डालें। नमक लिया है 1/2 टीस्पून। कुटी हुई लाल मिर्च ली है 1 टीस्पून। बोल लेंगे, उसमें दही डाल देंगे, अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे, नमक, कुटी हुई लाल मिर्च, पेपरिका पाउडर, मिक्स करेंगे इसे। ये मिक्स हो चुका है। अब एक एक लेग पकड़ेंगे, इसके ऊपर लगाते जाएंगे। मसाला हमने कट्स भी लगाए हुए, इस पे कट्स लगा के मसाला इसके अंदर तक चला जाए। अब इसी तरह हम इस पे भी लगा देंगे। हाथ से लगा देते हैं, ज़्यादा बेहतर है। अब सब पे लगा देंगे हम। मसाला हमने अच्छे से लगा लिया। अब इसे रख देंगे 1 घंटे के लिए साइड पे कवर करके। 1 घंटा हो चुका है। चिकन हमारा अच्छे से सेट हो चुका है। अब इसे हम स्टीम करेंगे, उसके बाद इसे तवे पर पकाएंगे। तो बर्तन में हम चिकन डालते जाएंगे। और ये मसाला ये भी डाल देंगे और फ्लेम को मीडियम टू लो कर देंगे और इसे कवर करके पकाएंगे हम 10 मिनट एक साइड, 10 मिनट दूसरी साइड, मीडियम टू लो फ्लेम पे। 10 मिनट हो चुके हैं। चिकन ने पानी छोड़ दिया। अब इसकी साइड चेंज करेंगे। ज़्यादा कुक नहीं करना हमने इसे, बस ऐसा हो कि ये पक जाए, बस हल्का सा, क्योंकि हमने इसे तवे पे भी पकाना है। अब इसे फिर से कवर कर देंगे 10 मिनट के लिए, मीडियम टू लो फ्लेम पे। 10 मिनट हो चुके हैं। अब जितना भी इसका पानी है इसको हम खुश्क कर लेंगे हाई फ्लेम पे। तो चिकन के पानी को खुश्क कर लेंगे हाई फ्लेम पे। चम्मच हम साथ साथ चलाते जाएंगे। सिर्फ 1-2 मिनट के लिए हम हाई फ्लेम पे इसके पानी को खुश्क करेंगे। तो पानी सारा खुश्क हो चुका है, ये देखें पानी इसका खुश्क हो चुका है। फ्लेम को ऑफ कर देंगे। फॉइल रखेंगे और इसके ऊपर रखेंगे जलता हुआ कोयला और ऑयल डाल देंगे और इसे कवर कर देंगे। 1-2 मिनट के बाद इसे प्लेट में निकाल लेंगे। तो ये हो चुका है, इसे प्लेट में निकाल लेंगे, कोयले को निकाल लेंगे। तो इसको हम साइड पे रख देंगे और तवा रखेंगे और मसाला तैयार करेंगे। तवा हमने रख दिया, फ्लेम हमने हाई रखी हुई है। तो चिकन हम निकाल चुके हैं। चिकन तवा मसाला तैयार करने के लिए जो हमें चीज़ें चाहिए, टमाटर लिए हमने 2 अदद, जिनको हमने बिल्कुल छोटा छोटा काट लिया। प्याज ली हमने मीडियम साइज़ की 2 अदद, इससे भी हमने बिल्कुल बारीक बारीक छोटा छोटा काट लिया। ऑयल लेंगे हम 1/2 कप। गरम मसाला पाउडर लेंगे 1/2 टीस्पून। लाल मिर्च का पाउडर लेंगे 1/2 टीस्पून। दही लेंगे 1/2 कप। कटा हुआ हरा धनिया लेंगे 2 टेबलस्पून। 4 मैंने नींबू लिए, उसको मैंने 4 हिस्सों में काट लिया। तो ये 4 नींबू 4 हिस्सों में कटे हुए हैं। धनिया पाउडर लिया मैंने 1 टेबलस्पून। नमक लिया मैंने 1/2 टीस्पून, क्योंकि मैंने चिकन में भी नमक डाला था 1/2 टीस्पून और मसाले में भी 1/2 टीस्पून हम डाल रहे हैं। इलायची पाउडर लेंगे, सब्ज़ इलायची पाउडर 1/4 टीस्पून। काली मिर्च का पाउडर लेंगे 1/2 टीस्पून।
जायफल जलवतरी पाउडर लेंगे 1 टीस्पून, हाफ टी स्पून जायफल और हाफ टी स्पून जलवतरी। और कटी हुई हरी मिर्चें लेंगे हम 5 से 6 अदद, जिसको हमने छोटा छोटा काट लिया। अब ऑयल डालेंगे इसमें 1/4 कप हम ऑयल पहले डालेंगे। फ्लेम को मैंने अब लो कर दिया है क्योंकि ये ज़्यादा गर्म हो गया। 1/4 कप हमने इसमें ऑयल डाल दिया, बाकी का हम बाद में डालेंगे। और अब इसमें हम कटी हुई प्याज डाल देंगे, इसको हल्का सा फ्राई करेंगे। प्याज़ों को हमने सॉफ्ट कर लिया। अब इसमें हम टमाटर ऐड करेंगे, फिर से मिक्स करेंगे इसे। तो टमाटर और प्याज डाल के हमने इसे हल्का सा कटाकट कर लिया। अब इसमें हम डालेंगे मसाले, नमक, लाल मिर्च का पाउडर, धनिया पाउडर, काली मिर्च का पाउडर, सब्ज़ इलायची पाउडर, गरम मसाला पाउडर, जायफल जलवतरी पाउडर। मिक्स करेंगे। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद जो बचा हुआ ऑयल है वो भी हम इसमें डाल देंगे। मिक्स कर लेंगे। और अब इसमें हम दही ऐड करेंगे। मिक्स कर लेंगे। तो दही डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लिया। अब वो चिकन डालेंगे जो हमने इसे कुक करके रखा हुआ है। अब ये मसाला हम चिकन पे लगाएंगे इस तरह करके। इस तरह से ऐसे करेंगे कि इसके अंदर चला जाए मसाला जो हमने बनाया है चिकन के अंदर। अब इसके ऊपर हम कटी हुई हरी मिर्चें, नींबू और हरा धनिया डालेंगे। कटी हुई हरी मिर्चें थोड़ी सी बचा लेंगे हम गार्निश के लिए। कटे हुए नींबू थोड़े से बचा लेंगे, 2 मैंने बचाए हैं गार्निश के लिए। और कटा हुआ हरा धनिया और बाकी का बचा लेंगे गार्निश के लिए। और अब इसे मिक्स करेंगे। फ्लेम हमने मीडियम रखी हुई है, लेकिन इस वाले तवे कढ़ाई में मैंने फ्लेम बिल्कुल लो रखी है क्योंकि ये बारीक है, लग जाएगा। तो इसलिए मैंने इसे लो रखी क्योंकि मेरे पास बड़ा तवा नहीं था, तो मैंने ये वाला इस्तेमाल किया। अगर आपके पास तवा है तो आप तवे पे ही इस्तेमाल करें। तवे पे बनाएं और फ्लेम को मीडियम रखें। बस ये सिर्फ हम इसे 5 मिनट तक कुक करेंगे क्योंकि मैंने इसे स्टीम किया हुआ था। गोश्त अच्छी तरह से गला हुआ है, तो बस 5 मिनट तक हम इसे इस तरह कटाकट करेंगे। उसके बाद इसे डिश में निकाल लेंगे। टमाटर भी गल चुके हैं, प्याज भी गल चुके हैं और नींबू भी सॉफ्ट हो चुके हैं। देखें नींबू भी सॉफ्ट हो चुके हैं। नींबू जितना भी जूस था चिकन के अंदर लग चुका है। तो ये देखिए तवा चिकन हमारा तैयार है। फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे हम डिश में निकाल लेंगे। थोड़ा सा हरा धनिया गार्निश कर देंगे।
और थोड़ी सी हरी मिर्चें और ये 2 लेमन। तो तैयार है हमारा बहुत ही मज़े का तवा चिकन। आप इस रेसिपी को ट्राई करेंगे तो आप बाज़ार का तवा चिकन भूल जाएंगे। तो अगर आपको ये तवा चिकन की रेसिपी अच्छी लगी है तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, इसे शेयर कीजिए और इस बटन पे क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अगर आपने अभी तक डाइट विद आमना चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस बटन पे क्लिक करके उसे सब्सक्राइब करें और साथ वाले बेल आइकन के बटन को प्रेस करना मत भूलिएगा, क्योंकि उससे आने वाली मेरी हर नई रेसिपी सबसे पहले आप तक पहुँचेगी। अल्लाह हाफिज़।